हाय फ्रेंड्स, मेरे पास है प्रोडक्ट का एक माउस और इंटेक्स का एक कीबोर्ड। आज हम इसका बिल्ड क्वालिटी दिखाने वाले हैं कि आपको इंटेक्स का कीबोर्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। जो प्रोडक्ट का यह जो माउस है, ये आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अब एक कंप्यूटर के लिए कितना कंफर्टेबल होगा और आपके लिए कितना अच्छा होगा, ये हम आज आपको दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले करते हैं हम इसको डिब्बा को ओपन और दिखाते हैं आपको हम इस माउस के बारे में। इसको करते हैं साइड और देख सकते हैं यहाँ लिखा है प्रो डॉट वायर्ड माउस। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें तार लगा हुआ है और इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं MU253S। प्रोडक्ट कंपनी किया है। क्या इसको खोलते हैं और देखते हैं। आप क्या कर सकते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारा उत्साह बना रहे वीडियो बनाने के लिए। खैर, इसको हम मार्केट से लाए हैं, ऑनलाइन नहीं मंगाए हैं, इसीलिए आपको ऑनलाइन का जो डिब्बा होता है वो नहीं मिलेगा आपको। खैर, फिलहाल में आगे हम देखते हैं इस माउस को। जैसे कि आप जानते होंगे, यह राइट बटन है और यह लेफ्ट बटन है और यह स्क्रॉल डाउन और अप करने के लिए यह बटन दिए जाते हैं। और यहाँ पे वायर लगा हुआ है और यह यूएसबी, मतलब ये यूएसबी पोर्ट में आप लगा सकते हैं इसको। यूएसबी केबल है ये। खैर, इसका हम देखते हैं कि इसका वजन कितना है और हम इसको करते हैं ओपन और देखते हैं कि इस माउस का वजन कितना है। 64 बोले तो 64। यहाँ पे जो इसका वजन है वह 64 ग्राम का है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। खैर, थोड़ा सा हम नीचे रखते हैं और आपको सही से दिखाई देगा। 65 यहाँ पे हो चुका है, यानी कि 1-2 ग्राम इधर उधर हो जाता है। तो 65 ग्राम का यह माउस है। खैर, इसको करते हैं साइड और लाते हैं हम अपने इस कीबोर्ड को। कंपनी का नाम है इंटेक्स और कंपनी तो बहुत ही अच्छी कंपनी है और कुछ यहाँ पे दी गई बातें हैं जो आप इसको देख सकते हैं। फिलहाल में बॉक्स को और इधर से भी देख सकते हैं। खैर, इसको करते हैं ओपन और देखते हैं कि इस बॉक्स में आखिरकार दिया क्या है। सॉरी, हम तो उल्टा ही खोल दिए। खैर, इसको करते हैं साइड। खैर, जैसे कि आप देख सकते हैं, खैर इसका देखा जाए तो इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा दी गई है। यहाँ पर आपको फील भी बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि पूरा मुलायम बहुत ही मस्त दिया गया है। एंटर का बटन, स्पेस का, शिफ्ट का, ये सब बहुत ही अच्छे ढंग से दिए गए हैं। फिर इसके पीछे देखते हैं कि और क्या दिया गया है। यह बैक साइड का आपको सीन देख रहे होंगे। बैक साइड का यह साइट है, इसको आप देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, इंटेक्स का है एक कंपनी का। फिर इसको हम देखते हैं कि यह कितने ग्राम का है। जैसे कि आपको हम दिखाए कि माउस जो है 65 ग्राम्स का है और यह जो है, इसको देखते हैं ये कितने ग्राम का है। यह 382 ग्राम का है। खैर, आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि लाइट यहाँ पे ज़्यादा है। खैर, इसको थोड़ा हम उठा के दिखाएंगे। यदि हम उठाते हैं तो थोड़ा ऊपर नीचा हो जाता है। खैर, 300 कुछ ग्राम का है यह। कीबोर्ड और माउस देखा जाए तो बहुत ही अच्छे हैं। खैर, आपको बता दें कि यह मुझे 100 रुपये में पड़ा है माउस और यह हमें 300 में पड़े हैं। ऑनलाइन आपको ऊपर नीचे पड़ सकते हैं या चाहे ऑफलाइन पड़ सकते हैं मार्केट से, यदि आप खरीदेंगे तो। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आप क्या कर सकते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारा उत्साह बना रहे वीडियो बनाने के लिए।